क्या आपको 48 घंटे से ज़्यादा बुखार और खांसी है तो सावधान हो जाइए, क्योंकि ये सिर्फ साधारण फ्लू नहीं हो सकता, ये हो सकता है H3N2 वायरस का खतरा। दोस्तों, H3N2 एक ऐसा वायरस है जो इन्फ्लुएंजा ए के परिवार से आता है और बहुत ही तेजी से एक व्यक्ति से दूसरे तक फैलता है। इसकी शुरुआत होती है हल्के बुखार, खांसी, गले में खराश और सिर दर्द से, लेकिन अगर ध्यान न दिया जाए तो ये सांस लेने में तकलीफ और सीने में दर्द पहुंचा सकता है। अगर आपका बुखार 2 दिन से ज़्यादा बना हुआ है या खांसी लगातार बढ़ रही है तो खुद इलाज करने की गलती मत कीजिए। देर न करें, तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। याद रखिए, खुद से एंटीबायोटिक न लें। भीड़ भाड़ वाली जगहों से बचें। बाहर निकलते समय मास्क जरूर पहनें। इम्यूनिटी मजबूत करने के लिए गर्म पानी, काढ़ा, हल्दी वाला दूध और ताज़े फल सब्जियां जरूर लें। थोड़ी सी सावधानी आपको बड़ी परेशानी से बचा सकती है, क्योंकि सावधानी ही असली सुरक्षा है। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ताकि सेहत से जुड़ी ऐसी ही जानकारियाँ आपको मिलती रहें। हेल्थ से जुड़ा कोई सवाल है तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिखें। हम फिर मिलेंगे एक नए और महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और स्वस्थ रहिए।